एक छोटा सा पिल्ला फटी हुई शर्ट और पुराना सा बैग लेकर रोज स्कूल जाता था। रास्ते में कई बच्चे उसका मजाक उड़ाते, लेकिन वो रुकता नहीं था। उसकी आंखों में सिर्फ एक सपना था कि किसी दिन इतना काबिल बनना कि कोई उसे छोटा ना समझे। वो हर दिन मेहनत करता, सबके ताने सहता, लेकिन अपने कदम कभी पीछे नहीं लेता। धीरे धीरे वही बच्चे उससे प्रेरणा लेने लगे। उस पिल्ले ने साबित कर दिया, कपड़े पुराने हों या हालात मुश्किल, अगर हौसला सच्चा हो तो रास्ते खुद बन जाते हैं।